झुंझुनू में शनिवार को 2 अधिकारियों ने अलग अलग समय पर रेलवे स्टेशन का निरीक्षण किया। 7 फरवरी से उत्तर पश्चिमी रेलवे के जीएम का निरीक्षण का दौरा प्रस्तावित है। इसकी तैयारियों को लेकर शनिवार को एडीआरएम एचएस मीणा ने शनिवार को सूरजगढ़, चिड़ावा, झुंझुनू रेलवे स्टेशनों का दौरा कर व्यवस्थाओं का जायजा लिया। रोचक बात यह रही कि एडीआरएम के दौरे के 2 घंटे बाद ही स्वयं जीएम भी झुंझुनू रेलवे स्टेशन पर निरीक्षण के लिए आ पहुंचे। दरअसल उत्तर पश्चिमी रेलवे के जनरल मैनेजर जीएम का 7 फरवरी को झुंझुनू दौरा प्रस्तावित है। दौरे की तैयारियों को लेकर शनिवार को एडीआरएम एचएस मीणा ट्रेन से आए। उन्होंने प्लेटफॉर्म पर लगे फायर सिस्टम, सफाई व्यवस्था, इलेक्ट्रॉनिक व अन्य सुविधाओं का जायजा लिया। सफाई व्यवस्थाओं को सुधारने के निर्देश दिए। उन्होंने स्टेशन अधीक्षक रूम, इलेक्ट्रॉनिक रूम, वीआईपी रूम, वेटिंग रूम का जायजा लिया। उन्होंने प्लेटफॉर्म से लेकर रिको फाटक तक पैदल चलकर एक एक व्यवस्थाओं को देखते हुए जीएम के दौरे से पहले सारी तैयारियों को पूरी कर लेने को कहा। वे करीब 3 बजे स्पेशल ट्रेन से रवाना हुए। उसके 2 घंटे बाद अचानक जीएम राकेश मोहन झुंझुनू रेलवे स्टेशन पर पहुंच गए। उन्होंने स्टेशन अधीक्षक बजरंग सिंह शेखावत व अन्य कर्मचारियों से रेलवे स्टेशन पर सुविधाओं की जानकारी ली। पत्रकारों से बातचीत में एडीआरएम मीणा ने कहा कि सीकर लुहारू ट्रैक पर अपेक्षाकृत ट्रैफिक कम है। उन्होंने कहा कि हो सकता है इसकी वजह ट्रेनों के समय यहाँ के लोगों के अनुरूप नहीं है। उन्होंने कहा कि सीकर, झुंझुनू, रेवाड़ी के बीच कम दूरी की डेमू ट्रेन चलाई जाएगी। उन्होंने कहा कि यात्रियों को सुविधा अनुसार ट्रेनों का समय करने का प्रयास किए जाएंगे। ट्रेनों की सुविधाओं के विस्तार के सवाल पर एडीआरएम मीणा ने कहा कि ट्रैफिक पैटर्न पर भी निर्भर करता है। उन्होंने कहा कि 7 फरवरी को जीएम निरीक्षण होना है। एडीआरएम मीणा के साथ ट्रेन में अन्य अधिकारी मौजूद रहे। एडीआरएम मीणा ने कहा कि सीकर, झुंझुनू, रेवाड़ी के बीच एक डेमू ट्रेन जल्द ही चलाई जाएगी और इस ट्रेन का समय भी सुविधा अनुसार करेंगे। ट्रेन का समय झुंझुनू तथा सीकर के लोगों के यात्रियों को देखते हुए उनके अनुसार ही इस ट्रेन का समय निर्धारित किया जाएगा ताकि लोगों को परेशानी ना हो। इसके बाद एडीआरएम चिड़ावा पहुंचे। चिड़ावा पहुंचने पर वहां के लोगों ने उनको ज्ञापन दिया तथा नई ट्रेन चलाने को कहा। उन्होंने कहा कि सुबह लुहारू से जयपुर के बीच में एक ट्रेन होनी चाहिए। इसके जवाब में उन्होंने कहा कि जल्द ही इस दिशा में भी प्रयास करेंगे। ब्यूरो रिपोर्ट, राजस्थान न्यूज।